काठमांडू एयरपोर्ट से 68 यात्री यति एयरलाइन में बड़े खुश होकर अपनी मंजिल की ओर जा रहे थे। इस विमान ने जब उड़ान भरी तो सब कुछ सही लग रहा था और लोग अपनी मंजिल में पहुंचने के लिए बड़े खुश भी थे। तभी विमान क्रैश हो गया और सभी 72 लोगों की मौत हो गई। ये हादसा पोखरा रनवे से कुछ ही मीटर दूर हुआ। पोखरा रनवे में पायलट ने पहले पूर्व की ओर से लैंडिंग करने की अनुमति मांगी और फिर बाद में पश्चिम से लैंड करने की अनुमति मांगी, लेकिन लैंडिंग से 10 सेकंड पहले विमान में आग लग गई। विमान में 73 नेपाली, 5 भारतीय, 4 रूसी, 2 कोरियन, 1 ईरानी, 1 अफगानी और 1 फ्रांसीसी यात्री और 4 क्रू मेंबर थे। सभी की इस हादसे में मौत हो गई।